गर्मी आ चुकी है और अगर आप बजीज रखते हो तो ये रील आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले कभी भी अपने बजीज का केज डायरेक्ट सनलाइट में मत रखो, उन्हें हीट स्ट्रोक हो सकता है जो उनके लिए डेंजरस होता है। दूसरी सबसे इंपॉर्टेंट चीज, फ्रेश पानी। उन्हें दिन में 2 से 3 बार क्लीन और हल्का ठंडा पानी जरूर दो। गर्मी में पानी जल्दी खराब हो जाता है। उनकी डाइट में थोड़ी कूलिंग चीजें ऐड करो, जैसे खीरा, पालक या हरी सब्जियां। ये उनके बॉडी टेम्परेचर को नेचुरली कंट्रोल करती हैं। एक और इंपॉर्टेंट बात, प्रॉपर एयर फ्लो। रूम में हवा चलनी चाहिए, लेकिन फैन डायरेक्टली केज पर नहीं होना चाहिए। और लास्ट टिप, हल्का सा मिस्ट स्प्रे। दिन में एक बार उन पे लाइट पानी स्प्रे करने से उन्हें इंस्टेंट रिलीफ मिलता है। अगर आप अपने बजीज को हेल्दी और हैप्पी रखना चाहते हो तो इन सिंपल टिप्स को फॉलो करो।